आपको पता है कि हिचकी क्यों आती है? हिचकी का असली रीजन क्या है? डू यू नो व्हाई? लोग कहते हैं कि जब हिचकी होती है तो कोई आपको याद कर रहा होता है, लेकिन सच ये है कि हिचकी तब होती है जब डायफ्राम, जो हमारे लंग्स के नीचे होता है, सडनली सिकुड़ जाता है। इस वजह से हवा सडनली लंग्स में जाती है और जब वोकल कॉर्ड्स क्लोज होते हैं तो हिचकी की आवाज निकलती है। हिचकी ज्यादा खाने, तीखा खाने या एक्सेसिव स्ट्रेस की वजह से भी हो सकती है। तो अगर कभी हिचकी आए, पानी पियो या थोड़ी देर अपनी सांस रोक लो। और हाँ, अगर कोई कहे कि कोई आपको याद कर रहा है तो अब आप जानते हो कि उसके पीछे साइंस क्या है। नाउ यू नो व्हाई।